गौर से सुनना, ये उस बेवफा की कहानी है। गौर से सुनना, ये उस बेवफा की कहानी है, और जिसे तुम बरसात समझ रहे हो शहर वालों, माफ कीजिएगा, वो मेरी आंखों का पानी है। बहुत लोग मुझसे पूछते हैं कि आप पैसा कमाते हो इस चीज़ से, तो मैंने उनका कुछ जवाब इस तरीके से दिया, देने की कोशिश करिए कि घाटे और मुनाफे का बाजार नहीं, इश्क इबादत है, कारोबार नहीं, और उसके हुस्न की बेड़ियों में बंधने वालों, उसके हुस्न की बेड़ियों में बंधने वालों, वो खूबसूरत है, वफादार नहीं। बड़ी फिलोसफिकल बात है, तो गौर फरमाइएगा कि मत करो ये मोहब्बत, मोहब्बतें मुकम्मल नहीं हुआ करती, मत करो ये मोहब्बतें, मोहब्बतें मुकम्मल नहीं हुआ करती, अगर हो जाती मुकम्मल तो फिर लैला मजनू की कहानियां नहीं हुआ करती। और दगाबाजी के बाद बड़ा करारा सबक मिलता है, तो उसमें लिखा था कि जो सबक हमें मिला वो किताबों में दर्ज थोड़ी था, जो सबक हमें मिला वो किताबों में दर्ज थोड़ी था, नफरत क्यों मोहब्बत करती कोई हर्ज थोड़ी था। अब एक शेर और लिखेगा कि वो मेरी जुनून मोहब्बत पूछता है मैं रेत को समंदर बना दूंगा, अबे कमबख्त तू मर तो सही, मैं ताजमहल भी बना दूंगा। ये आजकल के जो जमाने में तो दस्तूर चल रहा है, उस पे लिखा था कि हालात देखकर छोड़ने का रिवाज रखते हैं लोग, हालात देखकर छोड़ने का रिवाज रखते हैं लोग, और हाथों में खंजर चेहरे पे मुस्कान रखते हैं लोग, और बेखबर हैं ये अपनी आखिरत के अंजाम से, बेखबर हैं ये अपने आखिरत के अंजाम से, इस खाक इसी जवानी पर एतबार रखते हैं लोग। दगाबाजी के बाद ना क्या होता है कि आप खामोश रहने लगते हैं, तो लोग पूछते हैं कि खामोश क्यों है, तो उसी का कुछ इस तरह जवाब दिया है कि मैंने खामोशी चुन ली है क्योंकि मेरी मोहब्बत चीख चीख कर बेजुबान हो गई है, मैंने खामोशी चुन ली है क्योंकि मेरी मोहब्बत चीख चीख कर बेजुबान हो गई है, और किराए की मोहब्बत थी क्या तेरी जो कल अमीर और आज बेईमान हो गई है। क्या है ना कि हर गजल में उनका होना जरूरी है वरना मुकम्मल नहीं होती, तो तुम्हारे बिना कोई गजल मुकम्मल नहीं होती, चेहरे तो पसंद आ जाते हैं लेकिन अब मोहब्बत नहीं होती। दगाबाजी में लिखता हूँ ज़्यादातर, दगाबाजी जब मिल जाती है तो तजुर्बा ज़्यादा हो जाता है, नहीं एक ही काफ़ी थी मेरे लिए। लिखा था कि अपनी उम्र से ज्यादा तो हम तजुर्बा कर बैठे, सिद्धार्थ भाई आपकी नजर करता हूँ, कि अपनी उम्र से ज्यादा तो हम तजुर्बा कर बैठे और कितने फारिग थे हम अपनी जिंदगी में, कुछ नहीं तो इश्क ही कर बैठे। और ये मेरे घर वालों को बड़ा पसंद है ये शेर, कि तेरी बेवफाई लिखने बैठता हूँ तो तेरे सितम के बोझ से मेरा कलम टूट जाता है, तेरी बेवफाई लिखने बैठता हूँ तो तेरे सितम के बोझ से मेरा कलम टूट जाता है, और कहो कि सूरज को भी क्या गुमान अपनी ऊंचाई पर कि शाम होते ही वो भी समंदर किनारे डूब जाता है। एक और था कि वो जो साथ मरने के साथ जीने मरने के वादे करता था, वो जो साथ जीने मरने के वादे करता था, वही आज मुझसे बेवफाई कर बैठा, और हम भी बड़े पक्के थे जनाब, जहर की शीशी को अपनी दवाई कर बैठा। एक आखिरी शेर पढ़ूंगा फिर अपनी जगह दूंगा कि मुझे ठुकरा कर वो किसी और के साथ घूमने वाला मेरे बारे में क्या जानता है, मुझे ठुकरा कर वो किसी और के साथ घूमने वाला
मेरे बारे में क्या जानता है, मैं देख शाने महफिल हूँ, वो आज भी रेगिस्तान में धूल छानता है।